कहानी का नाम छोटी तितली और बड़ा सपना। एक घने हरे भरे जंगल में एक छोटी सी रंग बिरंगी तितली रहती थी जिसका नाम था टिल्लू। टिल्लू बहुत प्यारी थी, लेकिन उसे उड़ने में परेशानी होती थी। जैसे ही वह उड़ने की कोशिश करती, तेज हवा उसे इधर उधर उड़ा देती। एक दिन टिल्लू ने अपनी प्यारी दोस्त, एक चमकदार जुगनू जिया से कहा, मुझे नहीं लगता कि मैं कभी आसमान तक उड़ पाऊंगी। जिया ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, जब तुम कोशिश करती रहोगी, एक दिन तुम जरूर आसमान को छू लोगी। फिर क्या था, टिल्लू ने रोज उड़ने की थोड़ी थोड़ी प्रैक्टिस शुरू कर दी। कभी वो पेड़ के पास तक उड़ती, कभी फूलों पर बैठती। धीरे धीरे उसके पंख मजबूत होने लगे। एक सुबह जब सूरज की किरणें पूरे जंगल को रोशन कर रही थीं, टिल्लू ने जोर से अपने पंख फैलाए और आसमान की ओर उड़ चली। अब वो पेड़ों के ऊपर थी, बादलों को छू रही थी। जंगल के सारे जानवर उसे देखकर तालियां बजाने लगे। टिल्लू बहुत खुश थी। उसने आज एक बड़ा सबक सीखा था। सपने चाहे छोटे हों या बड़े, अगर हौसला हो तो कुछ भी मुमकिन है। कहानी का नाम छोटी तितली और बड़ा सपना। एक घने हरे भरे जंगल में एक छोटी सी रंग बिरंगी तितली रहती थी जिसका नाम था टिल्लू। टिल्लू बहुत प्यारी थी, लेकिन उसे उड़ने में परेशानी होती थी। जैसे ही वह उड़ने की कोशिश करती, तेज हवा उसे इधर उधर उड़ा देती। एक दिन टिल्लू ने अपनी प्यारी दोस्त, एक चमकदार जुगनू जिया से कहा, मुझे नहीं लगता कि मैं कभी आसमान तक उड़ पाऊंगी। जिया ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, जब तुम कोशिश करती रहोगी, एक दिन तुम जरूर आसमान को छू लोगी। फिर क्या था, टिल्लू ने रोज उड़ने की थोड़ी थोड़ी प्रैक्टिस शुरू कर दी। कभी वो पेड़ के पास तक उड़ती, कभी फूलों पर बैठती। धीरे धीरे उसके पंख मजबूत होने लगे। एक सुबह जब सूरज की किरणें पूरे जंगल को रोशन कर रही थीं, टिल्लू ने जोर से अपने पंख फैलाए और आसमान की ओर उड़ चली। अब वो पेड़ों के ऊपर थी, बादलों को छू रही थी। जंगल के सारे जानवर उसे देखकर तालियां बजाने लगे। टिल्लू बहुत खुश थी। उसने आज एक बड़ा सबक सीखा था। सपने चाहे छोटे हों या बड़े, अगर हौसला हो तो कुछ भी मुमकिन है।